Yeah. Unknown brain. Marvin Divine. I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulate. हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। तो अभी वंश भी उठ लिया है। वंश गोरू को घास खिला रहा है। और ये जो आपको घोंसला दिख रहा है, ये चिड़ियों का घोंसला है। ये मैंने यहाँ पे लगाया था, लेकिन ये हिल रहा है, इसलिए यहाँ पे चिड़िया नहीं बैठती हिलते हुए पे। तो इसको यहाँ से हटा के और इसको उस दीवार पे लगाएंगे और एक नया घोंसला बनाएंगे, वो उसके साइड में लगाएंगे। तो इसको उतारते हैं और फिर वहां लगाएंगे। तो फिर मेरे पापा ने सीढ़ी लगा लिए है और अब घोंसला उतारेंगे। घोंसला उतार लिया है। When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a drop popping, pocket, swola, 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 swola. Swola, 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 swola. Swola, swola, swola. When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a drop popping, pocket, swola, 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 swola. I got your attention, spending that moolah, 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 moolah. I'm a drop popping, pocket, swola, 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 swola. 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 तो अभी ये बड़ा घोंसला जो बनाया था, ये वहां पे लगाएंगे इसके साइड में। इसके अंदर घास भी रखेंगे, तो चिड़िया है वो इसके अंदर आ जाएंगी। I'm a drop popping, pocket, swola, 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 swola. Swola, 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 swola. Swola, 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 swola. When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola. With your move fancy, make me wanna hola, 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 hola.
तो फ्रेंड्स, एक घोंसला तो यहाँ पे लगा दिया हमने और एक उधर लगा दिया है। तो यहाँ पे चिड़िया आएंगी और अपना घोंसला बनाएंगी और इसके अंदर थोड़ी थोड़ी हम घास भी डाल देंगे। घास है वंश अपने पास? कहाँ पे रखिए घास? देते हैं थोड़ी थोड़ी। देना बेटा, घास देना। इतना सारा नहीं बेटा, थोड़ा सा दे दो, थोड़ा सा दे दो, थोड़ा सा। तो बाहर सब्जी वाला आया हुआ है तो वहां से तरबूज लाते हैं घर के बाहर। पहले तरबूज लेंगे तो शिखा ने वो तरबूज ले लिया है, अंकल जी से ले लिया है, अंकल जी से तरबूज ले लिया है। और ये अंकल जी हैं जो सब्जी बेचते हैं और इनकी सब्जी, ये तरबूज है, ये टमाटर है, ये करेले हैं, ये शिमला मिर्च है, ये भिंडी है और घिया है, पिट्ठा है और खीरा है और भिंडी भी है और अंगूर भी है। मतलब टोटली सामान रखते हैं ये। पापा जी आम भी है। ठीक है अंकल जी, बाय। और ये मेरे मामा जी के लड़के भी आ रहे हैं, मिस्टर राजेश कुमार। हेलो। तो ये मेरे मामा जी के लड़के हैं मिस्टर राजेश कुमार और ये मेरी बुआ जी के लड़के हैं रजनेश, छोटा भाई। नमस्ते बेटा। सब्जी और तरबूज ले लिया है। शिखा, हैंड वॉश कर ले बेटा, हैंड वॉश अच्छे से करना साबुन लगा के। और शिखा ने हैंड वॉश कर लिया है सब्जी लेने के बाद। अभी दिवांशु, शिखा और दीपू ये क्या कर रहे हैं भाई? ये क्या कर रहे हो? लॉन्ग जंप। 2 3 1। ऐसे नहीं लगती बेटा, बीम ऐसे नहीं लगती। लटक और पैर को ऊपर, हाँ ऊपर उठा। चलो बाहर चलते हैं, चलो बेटा चलो चलो बाहर चलते हैं। हमारी बच्चे आ रहे हैं, बच्चे खेलने लग रहे हैं। बच्चा सभी बच्चे आ गए हैं, चलो खेल लो बेटा। क्या हो गया शिखा? चलो खेलेंगे। हमारे मंदिर के अंदर आरती चली हुई है, देखो। कितने बच्चे हैं देखो। डोली पे सांप मरा हुआ है। अच्छा, और देखो हमारी ये जो प्लाट है इसकी डोली पे सांप मरा हुआ है। देखो ये सांप मरा हुआ है। इसको किसने मार दिया? दीपू, ताऊ जी ने मार दिया इसको। तो ये जीवेश कहाँ जा रहा है? ये जीवेश कहाँ जा रहा है? चाचा बोल दे, चाचा।
बोल देता था। और ये जीवे शर्माते हुए क्या चबा रहा बेटा? मुंह में पता नहीं क्या डाल रखा है इसने। तो बच्चे कैसे खेल रहे हैं? दीपू दीपू दीपू, ये कौन सा गेम खेल रहे हैं ये? अच्छा, ये पकड़म पकड़ाई खेल रहे हैं। देखो क्या बेटा? और ये भाई साहब आ गए हैं। हेलो भाई साहब। देखो बच्चे किसने मजे से खेल रहे हैं। दीपू भाग गया उधर। राम राम बेटा, राम राम। तो चलो अभी बाय बेटा, बाय। अल्लाह तो पकड़ दिए। तो वंश झूले पे झूल रहा है। देखो कैसे झूल रहा है वंश। हेलो फ्रेंड्स, तो अभी रात के बज गए हैं 9:30। और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। कल मैं आपके सामने एक नए व्लॉग के साथ फिर से पेश हूँगा। तब तक के लिए